नमस्कार दोस्तों, जनरल नॉलेज कार्यक्रम में आस्था टेलीविजन चैनल के माध्यम से आप सभी का मैं तहे दिल से स्वागत करता हूँ। आज का प्रश्न है कि लूसीफेरन क्या है। सजीव सृष्टि में अपने रक्षण और आहार के लिए अलग अलग तरकीब आजमाते हैं। वैसे ही मासूम और निर्बल जीव में भी एक अजायबी देखी जाती है। उसमें एक जंतु आता है, वो है आज्ञा। आप सब ने अंधेरे में रात्रि के दरमियान आकाश में उड़ने वाला एक प्रकाश जनरेटर देखा होगा, वो है आज्ञा। आज्ञा की पूंछ में एक प्रकाश पैदा करने वाली ग्रंथि होती है। वो ग्रंथि 5 सेकंड के लिए चालू होती है और 5 सेकंड के लिए बंद होती है। पूरे विश्व में आज्ञा की 200 प्रजातियां मिली है। मक्खी जैसे जो आज्ञा होते हैं वो आज्ञा प्रकाश जनरेट करता है और उसके अंदर लूसीफेरन नाम का द्रव्य होता है, जिसकी वजह से वो प्रकाश जनरेट कर पाता है। आज्ञा लाल रंग का, पीले रंग का और हरे रंग का प्रकाश जनरेट करता है। दोस्तों, आशा रखता हूँ कि ये वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को ये वीडियो शेयर कीजिए।